दोस्तों ये देखिए ये ईडन गार्डन का मैदान है और ये देखिए बच्चा और ये बेस्ट्रो है फील्डिंग कर रहे हैं लेग में, लॉन्ग ऑन में लगे हुए हैं। देखिए बच्चा जॉनी जॉनी बहुत देर से चिल्ला रहा है पीछे देखेगा। काफ़ी देर से पूरी ताकत लगा दी इसने, लेकिन वो बेचारे क्या करें, वो क्रिकेट खेल रहे हैं, पीछे मुड़ करके देख नहीं सकते क्योंकि उनका कॉन्सेंट्रेशन भंग हो देख ले जाएगा। भाई जॉनी। देखिए बेस्ट्रो 51 ये फील्डिंग कर रहे हैं और बच्चा जॉनी पे जॉनी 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 चिल्लाया जा रहा है और पब्लिक भी जॉनी जॉनी चिल्ला रही है। तो बहुत लुत्फ हम तो उठाते हैं यार, लेकिन ये जो फील्डर रहते हैं इनको मतलब कैसे दर्शक लोग को इतना आवाज़ बर्दाश्त करते हैं।